हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ मज़े में होंगे और बारिश का मज़ा ले रहे होंगे मेरी तरह। तो खैर, मुंबई में तो ये चलते रहता है और बारिश यहाँ पे बहुत दबा के हो रही है। शायद आप लोगों के यहाँ पे भी हो रही होगी। कमेंट करके बताना दोस्तों कि आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ठीक है। मुझे अच्छा लगेगा जानने के लिए। और उन लोगों का शुक्रिया जो वीडियो मतलब चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं। बहुत अच्छा लगता है आप लोग इतना सपोर्ट दिखा रहे हैं। तो खैर, आज एक गाड़ी के बारे में डिस्कस करने आया हूँ। एक गाड़ी थी, Hyundai i20 थी। उस गाड़ी में दोस्तों एक अजीबोगरीब आवाज़ आ रहा था, नॉइज़ आ रहा था। जब गाड़ी चलाते ना तो ऐसा कुछ सरकने जैसा कुछ नॉइज़ आ रहा था। उसके लिए हमारे टेक्नीशियन ने परेशान हो गए थे, गाड़ी में ढूंढ रहे थे कि कहाँ से आवाज़ आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कभी कोई फ्लोरिंग कोई रनिंग बोर्ड खोल के देख रहा है, कोई फेंडर लाइनिंग खोल के देख रहा है, कोई सेंटर कंसोल खोल के देख रहा है, लेकिन कुछ मिल रहा नहीं था। कम से कम 2-3 घंटा हमारे जो लड़के टेक्नीशियन हैं वो परेशान थे। लास्ट में फाइनली हम लोग गए ट्रायल पे और समझ में आया कि एक्चुअली कहाँ से है। मैं ऐसे बोल के कुछ फ़ायदा नहीं है, आपको दिखाता हूँ क्या हो रहा था। ये आवाज़ है। देखते हैं क्या मिलता है इसमें। बहुत परेशान कर दिया आवाज़ ने। ब्रेक मार। ये रहा। नीचे फ्लोरिंग पे तो नहीं है कुछ। करो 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 करो, आगे पीछे। हाँ, बस फ्लोरिंग पे यार कुछ है, लग रहा है यहाँ पे फ्लोरिंग के अंदर है या फ्लोरिंग के ऊपर है, पता नहीं। देखते हैं, चेक कर रही हैं। तो देखा आपने, ये हो रहा था। उसमें एक मामूली सेल पड़ा था। एक्चुअली देखा जाए तो वो गाड़ी ओरिजिनल थी, कहीं से खुली नहीं थी, या जो उसके कारपेट वगैरह है सब कुछ भी खुले नहीं थे। गाड़ी ओरिजिनल फिटमेंट था, गाड़ी में कुछ इशू नहीं था। तो फिर भी ये सेल गाड़ी के अंदर आया कैसे, वही थोड़ा समझना थोड़ा मुश्किल है। हो सकता है आया होगा किसी तरह, मतलब कस्टमर जो गाड़ियाँ चलाते हैं। और वो गाड़ी जब हमारे पास आई थी ना, आप लोग शायद जानते नहीं हैं कि मैं जिस कंपनी में काम करता हूँ वो कंपनी यूज़ कार में डील करती है। वो कंपनी गाड़ियाँ ख़रीदती है, बनाती है और सेल करती है, कस्टमर को बनाती है। इन द सेंस एकदम मतलब नई जैसी बनाती है, उसमें कोई गाड़ी में कोई इशू नहीं रहता बाकी। तो इस तरह से गाड़ियाँ बनाते हैं हम लोग और बना के फिर कस्टमर को वारंटी के साथ, पूरी श्योरिटी के साथ बेचते हैं। वो जब गाड़ी हमारे पास आई थी, वो गाड़ी में एज सच कोई ऐसा कोई इशू नहीं था कि जिसकी वजह से कस्टमर ने गाड़ी बेची होगी। तो मुझे लगता है कि वो जो आवाज़ आ रहा था, इसी आवाज़ की वजह से परेशान हो गया, कस्टमर ने गाड़ी बेच दिया। और जब हमारे पास आई गाड़ी तो गाड़ी में हमने इंस्पेक्शन किया, गाड़ी में कुछ मिला ही नहीं। गाड़ी में ऐसा कि कस्टमर जिससे परेशान होकर बेच दिया। जब गाड़ी कंप्लीट रिफर्ब हो गई, कंप्लीट रेडी हो गई, उसके बाद जब गाड़ी QC में जाती है तब ये आवाज़ मिलता है कि ऐसा सरकने का कुछ आवाज़ आ रहा है, कुछ पता नहीं, कुछ मेटल गाड़ी बॉडी में है और इस तरह का आवाज़ आ रहा है। तब हम लोग चेक करें तो ये सेल छोटा सा मिला और प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। उसके अंदर नहीं है, उसके अंदर नहीं है। मुझे लग रहा है ये फ्लोरिंग के ऊपर कुछ पड़ा हुआ है। गाड़ी वैसे दिखने में ओरिजिनल है, तो अंदर क्या होगा। कई बार होता है कि टेक्नीशियंस जो काम करते हैं वो कुछ ना कुछ छोड़ देते हैं गाड़ी में और फिर वो बाद में जाके इस तरह का आवाज़ करता है। तो लेकिन ऐसा ये गाड़ी तो ओरिजिनल है, इसमें कुछ प्रॉब्लम तो आना नहीं चाहिए। क्या है दिखा। देखा भाई, सेल। ये इसलिए इतना इजी आवाज़ करता है क्योंकि ये स्लाइड बहुत इजी से हो रहा था ना, ऐसे ऐसे। लेकिन गाड़ी ओरिजिनल है,
पता नहीं ये कैसे हो सकता है कि ये सेल अंदर आ गया, क्योंकि इंटीरियर गाड़ी का ओरिजिनल है, कभी कुछ खोला हुआ तो दिख रहा नहीं है। तो ये प्रॉब्लम, ये सेल कैसे आ गया पता नहीं, या हो सकता है कभी गलती से सटक के गिर गया होगा किसी के हाथ से, कस्टमर का ही हो सकता है। तो कहने का मकसद यही है दोस्तों कि कई बार होता है ऐसे छोटी छोटी चीज़ें गाड़ी को बहुत तकलीफ़ में डाल देती हैं, या कस्टमर को जो कार ओनर है उनको तकलीफ़ में डाल देती हैं। हम लोगों का काम है कि ऐसे प्रॉब्लम को फाइंड आउट करके कस्टमर की जो प्रॉब्लम है उनको दूर करना चाहिए, ठीक है। तो यही था कि छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आपके साथ शेयर करना चाहता था। हो सकता है फ्यूचर में आपके पास भी कोई ऐसी गाड़ी आएगी और आपको ढूंढना पड़ेगा, तो मेरी इस वीडियो से शायद आपको कुछ हेल्प मिले, ठीक है दोस्तों। वीडियो तो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।